दोस्तों, जब ये लड़का सन 2000 में लेस चिप्स को खाता था तो पूरी फुल कैन मिलती, वहीं लेस की कैन 2024 में आते आते ही आधी कैन हो जाती है। फिर भी लड़का मजे से खाता है। फिर वहीं लेस की कैन 2030 में आते आते ही 2-4 चिप्स ही देने लगे। तभी लड़का 2050 में कैन को खोल करके चिप्स को बाहर निकालता है तो कैन के अंदर से 2 आलू निकलते हैं। तभी इसकी गर्लफ्रेंड देख लेती है और उधर से आती है और कैन को लेकर के कुछ ऐसी चीज निकालती है, वो देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। लड़की कैन को लेकर कैन के अंदर से तेल की बोतल निकालती है और फिर उसके अंदर से एक फ्राई पैन भी निकाल देती है। ये लो और बनाकर खा लो।